हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई यूट्यूब शॉर्ट्स। सो होर जी सारे ठीक हो। सो अज ईवनिंग च मेरा स्नैक्स खाने ते मन हो रहा सी, नमकीन खा खा के भी बंदा बोर हो जाता। सो आप बनाने भेलपूड़ी। सब तो पहले मैं लाइक प्याज टमाटर तो थोड़ी जी मिर्ची, क्योंकि मैंने स्पाइसी घट पसंद है। सो तुसी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा मिर्च ऐड करनी है तो ऐड कर सकते हो। तो नाल मैं थोड़ा जिहा धनिया पाया। उस तो बाद जिन्नियां भी मेरे को बचिया कुचिया नमकीन सीगियां, मतलब 3 तो 4 तरह की वैरायटी मैं लई। सो वो सारियां मैं ऐड कीतियां। सब तो पहले मैं चना वाली दाल ऐड की, दैन आलू भुजिया थोड़ी जी, फिर मिक्स वाली सी जिहदे विच पीनट्स भी सी। तुसी भी अलग तो कोई पीनट्स वाली भी ऐड कर सकते हो। तो लास्ट विच मैं अपने फेवरेट चिप्स ऐड किए एंड हाफ लैमन ऐड किया ताकि थोड़ी जी खटास आवे। दैन मैं ऐड की टमाटो सॉस, तुसी चिली सॉस भी ऐड कर सकते हो अगर तुसी स्पाइसी खाते हो। सो इनू मिक्स किया। सो मेरे मुँह 'च तो पानी आ गया गाइज, तुसी भी जरूर ट्राई करो। ओके बाय।